अस्सलाम वालेकुम, मैं मुईदुल हसन। तुसीं वेखने पे यूट्यूब चैनल मुईद ओपी ते अज सड़े आई पतरेरे नी मूंगफली थ्रेशर आई खड़ी कबीरें दे विच पानी आ गया। थ्रेशर रार नहीं चढ़ सकनी ते उस नहीं लगे मैंने सारी दारे कट्ठी की अजाबा ना मूंगफली। हुण जिस टाइम थ्रेशर ना टाइम आया उस टाइम कबीर आ गई, क्योंकि दरअसल जितों कबीर आनी ना उस जाइए बारिश, इस वजह तो हुण उदे ही लगे मैंने। बाकी मैं हाले पतरेर तक लग गया, बंदे बहुत सारे हैं, सारे लग गए ना कबीरें ते। मैं वत गया कोना, मैं हुण बाद घर कोई निक्का जिहा कम्म है वो करन लग गया, वो कीता ते हुण लगा पैना। अच्छा चेक करो पैदल ही मैंने पे, मोटरसाइकिल है कौन घर, मोटरसाइकिल कहीं गया है जिस वजह तो मैं वत आखा पैदल ही जुलने। तो कहने माहौल मैं पहुंच गया तकरीबन डैम पे पर नाल ही कबीर है। व्लॉग बनाने बनाने मैं तकरीबन पहुंच गया, इतनी देर कौन नहीं लगनी। चेक करो जी कबीरा ने शश के पहले तो बहुत ज़्यादा पानी है, हुण तो पानी घट थी खड़ोता ते शहर है इतने कताई आई खड़ी पता नहीं नजर आनी पी। ओ वेखे कोल मान के तुम खा देने। बाकी जाकत विच बड़ा खला थ्रेशर पानी काफ़ी ज़्यादा जैसे बाढ़ ना सकने, क्योंकि थ्रेशर तुम पता बंद ही होनी, चादरें शादरें लगी होनियां, बड़ा सख्त लो होना। ट्रैक्टर ने विच तो पानी लग ना, जगह शगह बनी होनी, थ्रेशर ने विचों पानी शानी नहीं गुजर सकना, थ्रेशर को पानी रोक ही नहीं, नाले होनी भी जिक्की। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ बाकी गर्मी इत्थे तो गर्मी बनी खलोती थे, तुसीं माहौल देख सकते हो काफ़ी भैड़ा। चेक करो बात तुसीं आख भाई मैं इत्थे कौन आया वतना, मैं आया वतना हुण अग्गे शोर हो सी क्योंकि पानी। A few moments later. चेक करो आगड़े ने माहौल तुसीं देख सकते हो साढ़े सामने। बाकी इतनी ज़्यादा वीडियो नहीं बनाई क्योंकि रात का टाइम है। 5 hours later. वेलकम बैक हो गया जी सारे भरावां दा। रात के टाइम ते इतना व्लॉग को नहीं बनाया क्योंकि रात ये इतना खास पढ़ नहीं सकना, तुसां पता एडे असी बेस्ट व्लॉगर भी हाँ। तुसां वे कहने मूंगफली मूंगफली जेड़ी थ्रेशर जो हटा के ते कर लै रात के टाइम ते आओ तुसां चेक करो जी। मैंने चाचे ने घर आया बर्बाद हो गया, असा तक कहीं नवा बना चा नहीं बना ना तले रंग लग गया। देखो जी कोई मूंगफली चेक करो। आज जी इसके घर ते कोई बैठे कंजोरे टाइम देना नहीं, व्लॉग की चाहना ही नहीं, मरचा पे पानी लेना पैप क्या हुआ तक कितनी जाए लीक किया वास पानी शानी ला रहा बच्चा सिडा कई वाले चाहे वैस असा तो अपने मंजी संभालिए देखो। अच्छा से ऐसे ना ही आ कुत्ती जेड़ी से मरेनी ने शिकारे वाली चेक करो तो दे मार ते ही नाल बड़ा शिकारु उन्होंने ये अज बुथी भरा की थी, खड़ोता क्योंकि पानी लेना पे।
सो वेखा शफीक भी पानी पे लेना है तो मैं भी ज़्यादा उस डिस्टर्ब नहीं किया। मैं भी आ गया घर, मैं पानी वगैरह लावे रोटी वगैरह खाधी तो हुण करने थाई अज दे ब्लॉग दा एंड। अगर साडा ब्लॉग पसंद आया साडे चैनल नूं जरूर सबसक्राइब कराए। मिलसां आपको नैक्सट ब्लॉग दे विच। अल्लाह दे हवाले।